मुझे पलट के ऐसे क्यों देख रहा है? मुझे थोड़ा शक हो रहा है। सफ़र करने के दौरान भाई अजीबोगरीब नज़ारे भी नज़र आ जाते हैं। और भाई थोड़ा शर्ट तो बचा ले, पूरा लालू खेत नज़र आ रहा है। टेक्नीशियन का रास्ता भी नहीं मालूम, ये चिंची वाला कहाँ गायब हो गया? भाग तो नहीं गया? मंथ के शुरू के हफ्ते में जब सैलरी आ जाती है ना तो दिल गार्डन गार्डन हो जाता है। बड़ा ही खुशी का दिन लग रहा होता है कि जब सैलरी आ गई तो बस फैमिली को फेस करना है। और हाँ, तुम मतलब यूट्यूब के ऊपर भी तो कुछ ना कुछ करना है। लेकिन जब तक ये चलता नहीं है तब तक काम कैसे होगा यार, अपलोडिंग कैसे होगी? तो इसके ऊपर तो मैं तरीके से अलग से वीडियो बनाऊंगा। लेकिन फिलहाल ये बता दूं कि जब जल्दी सैलरी आती है तो जल्दी खर्चे आ जाते हैं, और जितना और जल्दी सैलरी आ जाती है उतना और जल्दी खर्चे आ जाते हैं। ज्यादा बारिश आता है तो ज्यादा पानी आता है। अब जैसे इन साहब को देखिए, पता नहीं क्या हो गया, अचानक बस जवाब दे गए। अब देखो लाइट भी जल रही है, बिजली भी सही है, असल एक्चुअल मतलब जो इसका काम है वो क्या है वो कर ही नहीं रहा है, कूलिंग ही नहीं हो रही है। पता नहीं क्या मसला है। जरूरी था इसको सैलरी के वक्त ये बिहेव करना मेरे साथ? बेजुबान को कौन समझाए? चलो भाई अब इसको उठाना है तो कंधे पे कौन उठाए भाई? कोई बंदा भी नहीं है, अकेला बंदा कैसे उठाएगा? तो चलो उसके लिए बंदा ढूंढते हैं, लेकिन बंदे का जहाज भी तो होना चाहिए जिस पे इसको बिठा सके। जहाज मिल गया भाई। ये है जहाज। जहाज तो मिल गया है, लेकिन अब ये समझ नहीं आ रही कि इसके पायलट ने क्या बोलना शुरू कर दिया है। साहब ये 500 रुपये लूँगा, इससे बिल्कुल नीचे नहीं आऊँगा। बस बता दिया मैंने, 500 रुपये लेना, इससे नीचे बिल्कुल भी नहीं आऊँगा, बिल्कुल नहीं। मतलब इस चिंची जहाज के मालिक यानी कि पायलट ने तहिया करके रखा हुआ है कि 500 से नॉट कमिंग स्लो। लेकिन हम भी आखिर अपनी बेगम के शागिर्द हैं, शॉपिंग में 100 रुपये तो कम करवा ही दिए, राजी हो गया। तो जनाब तय ये हुआ कि पहले इस चिंची जहाज को हम लैंड करवाएंगे अपने घर। तो भाई जहाज का पिछवाड़ा खोल दिया, अब उस जिंदा लाश को लेके आना है। तो चल रहा है सिलसिला। लेकिन ये मिकाइल को जो है ना हर एपिसोड में आने का बड़ा शौक है। अब ये मेन गेट खोलना है और उस जिंदा लाश को लेके आना है, लेकिन ये मेन गेट फंस रहा है यार। ये रेंट वाले घरों में ऐसे ही होता है भाई, क्या करें, गरीब आदमी है। अब हमारे जो चिंची जहाज के जो पायलट हैं वो हमारे साथ अंदर जाएंगे उस जिंदा लाश को उठाने। मतलब अब वो पायलट कूली का काम करेंगे, तो हम भी साथ देंगे उनका। अकेले कहाँ से उठाएगा इस लाश को? चलने की तैयारी करते हैं, तो गेट करते हैं बंद और निकलते हैं आगे। बाय द वे ये पैर मेरा नहीं है, मिकाइल का है। परेशान तो हो गए होगे कि इतना ऊपर कहाँ इसने पैर चढ़ा दिया। इस कहानी का सबसे पहला सवाल ये उठता है कि क्या ये जिंदा लाश सही होगी या गई? क्या ये रेफ्रिजरेटर टेक्नीशियन तक पहुंच जाएगा या फिर रास्ते में कोई हादसा होगा? आ रहा है भाई, आ रहा है चिंची जहाज उड़ता हुआ आ रहा है पीछे से। ये निकला भाई। ये मुझे पलट के ऐसे क्यों देख रहा है? मुझे थोड़ा शक हो रहा है। सफ़र करने के दौरान भाई अजीबोगरीब नज़ारे भी नज़र आ जाते हैं। और भाई थोड़ा शर्ट तो बचा ले, पूरा लालू खेत नज़र आ रहा है। टेक्नीशियन का रास्ता भी नहीं मालूम, ये चिंची वाला कहाँ गायब हो गया? भाग तो नहीं गया? आगे क्या हुआ? बस यहाँ पे कर देते हैं ख़त्म स्टोरी को और टू बी कंटिन्यू कर लेते हैं। ओ भाई
सब्सक्राइबर ऐसे वेट नहीं करेंगे। चलो हटाओ टू बी कंटिन्यू को और एडिटिंग करो, शाबाश। चलिए। हाँ, तो सस्पेंस क्रिएट करते हुए हम थोड़ा सा पीछे जाके फिर से दिखाते हैं कि आगे क्या होगा। मिल गया वो रहा। ये मुझसे तेज क्यों निकल गया था और अभी स्लो क्यों हो गया है? इसे रोकता हूँ, शायद एड्रेस का मसला हो। यहाँ पे मसला एक और आ गया कि चिंची जहाज़ के जो पायलट हैं ना उनको रास्ता समझ आ रहा है ना मुझे रास्ता समझ आ रहा है। तो अब टेक्नीशियन को कॉल करनी पड़ेगी और कॉल करने के बाद समझना पड़ेगा कि रास्ता है कहाँ। बासित भाई, हम जामिया मस्जिद के बाहर खड़े हैं, अब कहाँ आना है? चलो भाई, हमें रास्ता तो गाइड कर दिया गया, लेकिन उस गली में रश इतना है कि अभी परेशानी का आलम और बढ़ता जा रहा है। अब रास्ता खुल चुका है और हम निकल चुके हैं अपने रास्ते पे। ओहो हो, टेक्नीशियन भैया नज़र आ गए। ये तो गली में जा रहे हैं। अच्छा, तो इस गली में जाना है। चलो गली में जाने से पहले, ओहो रुक तो जाओ भाई, अपने चिंची जहाज पायलट को तो आने दो, वो जिंदा लाश कौन उठाएगा। यहाँ कहानी को थोड़ा रोकता हूँ मैं और ये तो बता दूँ कि थोड़ा कहानी में एक ट्विस्ट तो दूँ ना। चिंची का खर्चा हुआ था 400 रुपये, लेकिन मैंने ये तो बताया नहीं कि टेक्नीशियन पहले हमारे घर आए थे उस जिंदा लाश को देखने के सिर्फ और सिर्फ 600 रुपये कहा। कैन यू बिलीव इट यार, 600 रुपये बोल रहा है। कम करवाए भाई ने आपके, आखिर हम भी बेगम के साथ शॉपिंग करते हैं। 100 कम करवाया। अब जब तक चिंची जहाज लैंड कर ले तब तक मैंने टेक्नीशियन भैया को जो है थोड़ी सी वीडियो दिखा दी कि भाई लास्ट नाइट जो है इसने थोड़ी सी हल्की सी थोड़ी जो है ना बर्फ़ बनाना शुरू की थी। अब पता नहीं कि वो ऐसे ही अपने होशों में आ रहा था या नहीं, ये अब पता नहीं। अब लाश तो आ चुकी है। एक और कहानी का ट्विस्ट भी दे दूं कि जो टेक्नीशियन भैया हैं उनका कोई शॉप नहीं था, वो अपने घर में कह रहे थे कि मैं सही करूंगा इसको। अब इनका घर था फर्स्ट फ्लोर पे। हमने जिंदा लाश को उठाया था तो मेरी तो 4 हो गई थी। तो अब मैंने कहा कि अभी इसको फर्स्ट फ्लोर पे कौन लेके जाएगा, लेकिन टेक्नीशियन भैया ने खुद अपने मुबारक हाथों से जिंदा लाश को उठा लिया। खर्चा कितना होगा? टेक्नीशियन भैया ने तो कसम खाई हुई थी, माइकल गया, कसम खाई हुई थी उसने कि भाई बताना ही नहीं। भाई खर्चा तो 7 से 8 हज़ार लग जाएंगे। कोई चीज मुझे दो, इसको नहीं मारूंगा मैं, अपने सर पे मारूंगा यार। क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, क्यों? जब भी सैलरी करीब आती है सारे खर्चे करीब आते हैं। वजह क्या है? आखिर सोचना है वजह क्या है, वजह क्या है। 3-4 दिन आप छोड़ जाओ इस लाश को, बना देंगे, सेट हो जाएगा। The next day. टेक्नीशियन की कॉल आ गई कि आ जाए, तैयार है। टेक्नीशियन से पूछा क्या भाई खर्चा कितना हुआ है? 4000। आपके भाई बेगम के शागिर्द रह चुके हैं, शॉपिंग में रियायत करवा दी। नहीं 100 रुपये नहीं, 1000 रुपये रियायत करवाई भाई। नया चिंची जहाज टेक ऑफ करने के लिए तैयार हो गया और हम उसके पीछे पीछे जाने लगे। लेकिन पूरी रात मैं वो जो सफ़र करता आ रहा था यही सोचता आ रहा था कि ऐसा क्यों है, ऐसी क्या बात है, ऐसी क्या बात है कि जब भी सैलरी आती है तब खर्चा आता है। ऐसा क्यों है, ऐसा क्यों, ऐसा क्या है, ऐसी क्या वजह है जिसकी वजह से जल्द ही खर्चे हो जाते हैं? वजह क्या है? तो दिमाग की घंटी बजी। हाँ, समझ आ गया ये खर्चा क्यों। अब सुबह सवेरे उठ के पहला काम मैंने यही करना है। तो सुबह उठ के मैंने क्या किया, तुम भी जरूर करना। जात धर्म सब झूठ मुसाफिर, अपना खुदा बन जागा। मैं सो